आउ 4 दिन पर चलित वर्ष इतिहास पलटिब। वर्ष शेष होगा पूर्व चाषी माने व्यापक हैरान होउछंती। गत 17 तारिख ठारू राज्यर अधिकांश स्थान में वर्षा होइतिबारु चाषी कूल नाही नथिबा कष्ट भोगिछंती। फसल अमल एवं धान बिक्री समय थिबा जोगु मंडी एवं क्षेत्र में व्यापक धान पड़ी रही। डिसेम्बर 15 तारिख परठारु एपर्यंत 2टी पर्यायर रे वर्षा होइछि। एहारी मध्यरे तृतीय पर्यायर पुणी वर्षा होइपारे पाणीपाग विभाग पक्षरु एभଳି आकलन करा जायछि। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहा जायछि जे शनिवार ठारू पश्चिम ओडिशा रे 2 दिन वर्षा संभावना रही। पश्चिमा झड़ प्रभाव रे स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा होइपारे। शनिवार दिन बरगड़, बलांगीर, नुआपड़ा, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सुवर्णपुर रे वर्षा हेबार संभावना रही। सेपरि डिसेम्बर 29 तारिख झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, कंधमाल, कलाहांडी रे वर्षा होइपारे। एहा परठारु पाग सुखिला रहिबो। वर्षा सरिबा परे प्रबल शीत होइपारे। डिसेम्बर 30 तारिख ठारू शीत बढ़िला परे नुआ वर्ष बेलू पारद निम्नगामी हेबार संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट, दिनलिपि लाइव। दिनलिपि लाइव को एबे ही लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करंतु।